दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बिहार टेक्निकल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जनता कर्फ्यू में फंसे लोगों के लिए सरकार क्या कर रही है, ट्रेन चलाएगी कि नहीं, जो लोग जनता कर्फ्यू में फंसे हुए हैं, बेरोजगार है, गरीब है, मजदूर है, उन लोगों के लिए सरकार कुछ कर रही है, उनको फ़ायदा देगी कि नहीं, उनको घर तक भेजाएगी कि नहीं। इसके बीच में सरकार ने एक बहुत ही बड़ा ऐलान कर दिया है। इसी के बारे में आप सभी को बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से देखते रहिएगा। और इस वीडियो में आप सभी के लिए बहुत ही फ़ायदे भी दे रहे हैं, इसके बारे में भी इस वीडियो में आप सभी को बताऊँगा। और ट्रेन कब तक चलाने जाने की कही जा रही है और इस पर क्या विचार की जा रही है, और ट्रेन चलेगी कि नहीं चलेगी, और इसके साथ में बताऊंगा कि आप सभी के लिए क्या सरकार सोच रही है, आप लोग को यहीं पर रखेगी या घर तक भिजवाएगी। सारी डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं जो सरकार की तरफ से आज की डेट में अपडेट आई हुई है। तो इस वीडियो पर बने रहिएगा। अगर इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि आपके फ्रेंड, गरीब भाई बहन जितना भी है उन लोग तक ये वीडियो पहुँचे और सरकार की तरफ से जो भी अपडेट न्यूज आ रहे हैं उससे अपडेट रहे और उसका लाभ ले सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसके साथ मैं आपसे एक छोटा सा और भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड कलर में लिखा सब्सक्राइब, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद एक घंटी होगा उसको दबा दीजिए, ताकि सरकार की तरफ से जो भी अपडेट आ रही है, न्यूज आ रही है, इससे आप अपडेट रहे और इसका लाभ आप ले सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हम सब गरीबों के लिए, बेरोजगारों के लिए, जो लोग के पास पैसे नहीं है, बेरोजगार है, गरीब है, मजदूर है, उनके लिए सरकार की तरफ से बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है। इसी के अपडेट में हम आज की वीडियो बात करेंगे। दोस्तों इससे पहले आप सभी को बता दूं कि हमारे देश में 8 करोड़ से अधिक किसानों को 2-2 हज़ार रुपया मिलेगा, जो कि अप्रैल के पहले सप्ताह में उन लोगों को दिया जाएगा। और ये पैसा उन लोग के डायरेक्ट बैंक अकाउंट में दिया जाएगा, ताकि इसमें कोई दूसरा व्यक्ति इनके हक को ना खा सके। इसके साथ में जो भी लोग किसी दूसरे राज्य में पैसे कमाने के सिलसिले में आए हुए हैं और वो लोग फंसे हुए हैं, उन लोगों के पैसे नहीं है, तो सरकार ने इसके लिए बहुत ही बड़ा ऐलान कर दिया है कि उन लोग की सब रूम किराया देगी, खुराकी देगी, इसके साथ में मेडिकल की चार्ज देगी और इसके साथ में उन लोग को सभी लोगों को 11 हज़ार रुपये मिलेगा। दोस्तों इस सरकार की तरफ से बहुत ही बड़ा ऐलान हुआ है और ये सब सुविधाएं आप सभी को बहुत ही जल्द दिया जाएगा। इसके साथ में जो भी लोग अपने राज्य से दूसरे राज्य में पैसे कमाने के सिलसिले में आए हुए हैं, फंसे हैं, उन सभी लोगों को सरकार ने घर तक भिजवाने की कोशिश कर रही है और इसकी व्यवस्था कर रही है कि कैसे उन लोग घर तक भिजवाया जाए। और साथ में सोच रही है कि ट्रेन को भी चालू कर दिया जाएगा। ट्रेन को चालू करने से हो सकता है कि एक लोग को संक्रमण हुआ हो तो और लोग भी फैल जाए, इसलिए ट्रेन अभी चालू नहीं की जा रही है। कि सरकार की तरफ से ऐलान है, आपसे सरकार ने संक्रमण कम होता है तो ट्रेन को चालू कर दिया जाएगा। उन्होंने लोग भी अपने राज्य से दूसरे राज्य में रखिए कमाने को बहुत जल्द लाभ दिया जाएगा। इसका लाभ भी दिया जाएगा आप लोग को, जनता कर्फ्यू साथ में लागू होने से आप लोगों को जाएगा, फर्क ना पड़े, कोई प्रभाव न पड़े। और इसके साथ में संक्रमण कम होता है तो आप लोग को घर तक भी जल्द से जल्द भिजवा दिया जाए। तो आप सरकार की तरफ से आने वाले अपडेट से अपडेट रहना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं और उसका फायदा लेना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब घंटे होगा उसको भी दबा के रखें, ताकि आप सरकार की तरफ से आने वाली जानकारी, फायदे को मिस न करें। तो मिलते हैं नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।